क्या नाम है आपका? रईसा बेगम। रईसा बेगम है। कहाँ रहते हो? एजेंसी में। एजेंसी देवली में ही रहते एजेंसी हो? देवली में। आपके क्या हो रहा था? मेरी खांसी बहुत तेज थी। कितने साल से थी? 1.5 साल से। 1.5 साल से खांसी थी आपको? तो 1.5 साल में आपने कहाँ कहाँ इलाज कराया? मैंने कोटे का भी कराया, अपने देवली का भी कराया, सब जगह करा लिया मैंने। कोटा में मेडिकल कॉलेज में कराया था आपने? बिल्कुल। कौन से डॉक्टर साहब से इलाज कराया था? मनोज जांगड़ साहब से करवाया। मनोज जांगड़ साहब से। अच्छा, तो काफी इलाज करा लिया मैंने। 1.5 साल से आप खांसी का इलाज कराए रहे थे? खांसी का इलाज चल रहा था मेरे, कोई भी फर्क नहीं पड़ा मेरे। अच्छा, तो इसकी खांसी के अलावा आपको चक्कर भी आते थे? जैसे खांसी होती और है कान में सुनपन रहता था? और इसके अलावा हाथ पाँव में भी सुनपन रहता था? पूरा ऐसा रहता, पूरा शरीर सुनपन रहता था, हाँ। है ना? और हमारी दवाई कितने दिन ली आपने? 7 रोज ली। तो दवाई कितने दिन लेने के बाद आराम हो गया था आपको? मेरे तीसरे दिन ही आराम हो गया था। तीसरे दिन ही आराम हो गया था? हाँ। अच्छा, नाम ही खत्म हो गया 7 दिन में? तो फर्क पड़ गया, फिर सांस नहीं ले पड़ी। मैं डॉक्टर लियाकत अली मंसूरी बोल रहा था, देवली यूनानी औषधालय देवली टॉक से। इनका वेगस नर्व में कंप्रेशन था, इसकी वजह से इनको ये खांसी होती थी और एक कान में सनसनाहट होती थी, पूरे शरीर में सनसनाहट होती थी। तो इनका वास्तव में वैसे खांसी नहीं थी, वेगस नर्व में कंप्रेशन था, इसकी वजह से इनको इस तरह का था। और इनको मैंने यूनानी दवाइयाँ दी, तो 3 दिन में इनको आराम महसूस होने लगा था। 7 दिन में बिल्कुल खांसी चली गई, जबकि ये 1.5 साल से परेशान थे। कई जगह इलाज कराया, कोटा मेडिकल कॉलेज में भी कराया, देवली में भी कराया, और अब बिल्कुल सही है खांसी से।